इन्फ्लुएंजा वायरस पूरे देश में कोविड की तरह फैल रहा है और खतरनाक बात यह है जो इस फ्लू से संक्रमित हो रहे हैं उन्हें सांस लेने में तकलीफ हो रही है, उनके सीने में दर्द हो रहा है और लगातार 2-2 हफ्तों तक खांसी जा नहीं रही है। ये फ्लू काफी हद तक कोविड से मिलता जुलता है और जिन लोगों को कोविड हो चुका है उन्हें ज्यादा नुकसान पहुंचा रहा है। इन्फ्लुएंजा वायरस का H3N2 वेरिएंट है। यह लोगों को वैसे ही संक्रमित और बीमार कर रहा है जैसे कोविड का वायरस करता है। इनके कई खतरनाक लक्षण सामने आ रहे हैं, जैसे सांस लेने में तकलीफ हो रही है, सीने में दर्द हो रहा है, लगातार कई दिनों तक खांसी हो रही है और इस दौरान आपका गला भी बैठ जाता है। 5 से 8 दिनों तक बुखार आता है, मांसपेशियों में दर्द होता है। यह वायरस भी कोविड की तरह एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में तेजी से फैल रहा है।